Always use sketch pens for applying color. The treatment can be used 2 to 3 times a day. Ladies should not use this treatment when pregnant. Patient should not stop their current medication suddenly. This is an alternate treatment. In case of irritation or restlessness due to any reason, remove the color immediately. Diabetes and blood pressure patients should be administered by experts only. नमस्कार दर्शकों, आर्ट एंड साइंस ऑफ सेल्फ हीलिंग में आपका स्वागत है। मैं हूं केतन चावड़ा। आज हम बात करेंगे कलर थेरेपी के बारे में। अगर आपको यॉनिंग की तकलीफ है तो कलर थेरेपी में इसका बहुत ही आसान सा उपाय है। कलर थेरेपी में यॉनिंग की ट्रीटमेंट के लिए आपको आपके लेफ्ट हैंड साइड के फ्रंट साइड में यहाँ पे येलो कलर का डॉट करना है और उसके आउटर में इस तरीके से ब्लैक कलर लगाना है। हमारे और भी वीडियोस देखने के लिए हमारी YouTube चैनल सब्सक्राइब कीजिए। आप हमारी वेबसाइट पे भी लॉगिन कर सकते हैं www.lionsactiontv.com। अधिक जानकारी के लिए हमारे वीडियो डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स देखिए। धन्यवाद।